भाई अभी मैं अपने डिफेंडर को सर्विस पे देके आया हूँ। अभी मैं चलता हूँ अपने घर पर, फिर मैं शाम को गाड़ी को लेकर जाऊँगा। तो आया कहीं मैं अभी घर पर पहुँच चुका हूँ। अभी मैं करता हूँ तो गाइस अभी मैं सो लिया हूँ और अभी मैं चलता अपने डिफेंडर को लेने। तो भाई अभी मैं पहुंच चुका हूँ अपने डिफेंडर को लेने। अभी पहुंच ही रहा हूँ बस। तो भाई अभी मैं अपने डिफेंडर को लेने पहुंच चुका हूँ। तो अभी हम लोग चलते इसको यहाँ से। तो भाई अभी मैं लेकर जा रहा हूँ इसको। पहुंच चुके हैं अपने घर पे। ये वाला हमारा जो दूसरे वाला तो है हम यहाँ पर अपनी गाड़ी को लगा देते हैं। गाड़ी से आ चुके हैं बाहर और अपना मिलता हमको खाना खाने का। ऐसा भी मैंने अपना खाना तो खा लिया है। अभी हम लेने चलते हैं अपनी गाड़ी को। गाड़ी भी खड़ी है, कोई भी चल रही है।
भाई अपने मैं अभी गाड़ी को वहाँ पर खड़ी करके आ चुका हूँ। अभी मैं आ चुका हूँ अपने गैराज में। गैराज में आ चुका हूँ। फिर अब चलते छत पर। छत पे गाड़ी का रास्ता। तो भाई अपनी मामी की गाड़ी के पास जा रहा हूँ। तो भाई अपनी गाड़ी के पास अभी हम पहुँचने वाले हैं। तो भाई अपनी गाड़ी के पास अभी हम पहुँच चुके हैं। दोनों टायर चलाता हूँ। देखिए भाई सभी हम आगे चारों टायर चलेंगे। तो 3 टायर चल गया। सभी चारों टायर 3 टायर चल गए। देखिए गाइस अभी डिफेंडर का अगला पहिया उठा दिया है। और गाड़ी के अगले दोनों पहिए पंचर हो चुका है। संचार होगा अब
हो गया रन पहुँचने के बाद। तो गाइस अभी हमारी गाड़ी बाहर होगी 126। फंस चुकी है। तो भाई अपनी गाड़ी को हम यही खड़ी कर देते हैं। एक